सुफियान क्या खाओगे? बटर कॉर्न। ठीक है, स्टार्ट करते हैं बटर कॉर्न बनाना। सबसे पहले क्या डालोगे? 1 टेबलस्पून बटर। उसके बाद क्या डालोगे बेटा? ये बॉइल्ड कॉर्न। गाइस अब ये फ्राई हो गई है, अब इसके अंदर मसाला डालेंगे। अभी क्या डालोगे सबसे पहले? अपी रेड चिल्ली पाउडर चम्मच भर। कितनी चम्मच डाला आपने? ये 1 चम्मच। और ये आधी चम्मच हल्दी। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया आपने। आधी चम्मच काली मिर्च। आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर डाल दी है। हाँ, वो 1 टेबलस्पून नमक। चाट मसाला दो, 1 चम्मच नमक। ये काली मिर्ची पाउडर है। कितना नींबू डाले अपी आपने? आधा। आधा कटा हुआ नींबू डाले हमारी अपी ने। ये पानी सूखेगा फिर रहेगा। खुशबू तो बड़ी अच्छी आ रही है अपी। अपी पक गया क्या? हाँ, पकने वाला है ऑलमोस्ट। जल्दी दे दो अपी, खुशबू से रहा नहीं जा रहा है। बन गया अपी? हाँ, बन गया। अपी बहुत तेजी से भूख लगी है, खुशबू बहुत जोरदार आ रही है। हाँ, बन गया, दे रही हूँ। अपी मैं ज्यादा खाऊंगा। मैं भी ज्यादा खाऊंगा। क्या करने वाले हो अपी? थोड़ा सा मेल्टेड बटर डालेंगे ऊपर से। मेल्टेड बटर डालेंगे? ये तो बहुत जबरदस्त बनने वाला है अपी। अपी फायर, अपी फायर। खा ले। थोड़ा सा टेस्ट करके टेस्ट करके बता कैसा है। अच्छा है, थैंक यू। खा ले।